दोस्तों आई होप जी मेरे तमाम देखने और सुनने वाले बिल्कुल हैरियत से होंगे। मेरे पास आप गाड़ी देख रहे हैं, मर्सिडीज़ है C300। इस गाड़ी में मैकेनिक के पास ये आई है, उसने इसके स्पार्क प्लग रिप्लेस किए हैं। स्पार्क प्लग लगाने के बाद गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। ठीक है जी, तो आप दोस्त में से कोई गैस करे जी क्या कोई इशू हो सकता है, तो मुकम्मल वीडियो मेरे चैनल फॉल्ट फिक्स विद हमजा पर जल्द अपलोड होगी, तो उसको जाकर सब्सक्राइब करिएगा और इंशाल्लाह उस पर ये मुकम्मल एक्सप्लेन करूँगा कि किस वजह से हमारी गाड़ी अगर स्पार्क प्लग रिप्लेस करते हैं तो किस वजह से हमारी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो सकती।